Hello friends, in this video we are going to study about the Voucheria, the yellow-green algae that falls in the division Xanthophyta, class Xanthophyceae, order is Heterosiphonales, family Vouchereaceae and genus is Voucheria. Voucheria ko discover kiya tha Voucher scientist ne in 1803. Agar iski occurrence dekhen, to Voucheria genus ke 40 species hote hain, out of which 9 is recorded in India. The most common species of Voucheria is Voucheria sessilis, Voucheria germinata. These two are the most common species of Voucheria. Ab inki occurrence kahan kahan pe hoti hai? Voucheria can be freshwater, it can be terrestrial and it can be marine also. Marine form mein hai to sublittoral zone mein hame dikhega. Sublittoral zone का मतलब है, suppose ये हमारे पास sea की depth है, तो जो initial depth होती है, that's known as the sublittoral zone in the sea. So Voucheria, if it's marine in nature, will be found in the sublittoral zone in the sea. तो Voucheria जो है हमारे पास terrestrial form भी हो सकता है, freshwater form भी हो सकता है, as well as marine form भी हो सकता है. अगर वो हमारे पास फ्रेश वाटर में है तो वो डैम्प सॉरी स्टेग्नेंट वाटर में, स्लो फ्लोइंग स्ट्रीम्स में दिख सकता है. टेरिस्ट्रियल फॉर्म है तो मॉइस्ट सॉइल पे, डैम्प गार्डन में, इन सब एरियाज में हमें दिख सकता है. बेसिकली वी कैन से दैट जो Voucheria है वो हमें हर तरह की अकरेंस में दिख जाएगा, वेदर इट्स एक्वेटिक, वेदर इट्स टेरिस्ट्रियल, फ्रेश वाटर, मेराइन, एनीथिंग एल्स. But most of the species we can say is either freshwater or either terrestrial, and very few species are marine in nature. So marine बहुत ज़्यादा कम है. अब next is its vegetative structure. Vegetative structure में यहाँ पे हमारे पास Voucheria का structure है. तो Voucheria का ये जो है terrestrial form है, because आप देख सकते हैं कि नीचे जो है हमारे पास एक ऐसा structure है which helps in the attachment to the substratum known as rhizoids. Now the rhizoids are colorless lobed structure. These are colorless lobed structure and is help for attachment. We can call them as holdfast also. So holdfast जो है या rhizoids जो हैं ये colorless structures हैं that helps to attach in the on the substratum. Other than that, अब इसकी अगर हम ऊपर की body की बात करें तो ये filamentous body है. The plant body is filamentous and yellow green in color. अब yellow green क्यों है? Because as I already told you that it falls in class Xanthophyceae. अब Xanthophyceae में है मतलब क्या क्या pigment consist करेगा? Chlorophyll A, chlorophyll E, beta carotene and xanthophyll. Due to beta carotene and xanthophyll, it will give yellow green color in nature. अब इसकी filamentous, इसका filaments जो हैं वो long हैं, right? Cylindrical हैं या siphonous हैं. इसको हम siphonous क्यों कहते हैं? Because it's a tube-like structure. यहाँ पे जो है हमें ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर अपीयर होता है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज सिफोनस इन नेचर. सो द फिलामेंट्स आर लॉन्ग, सिलेंड्रिकल एंड सिफोनस इन नेचर. अब इसकी अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो यहाँ पे जो है इसकी आउटर जो हमारे पास कवरिंग है, इट्स कॉल्ड द सेल वॉल, एंड द सेल वॉल इज थिन एंड मेड अप ऑफ टू लेयर्स. द आउटर लेयर इज मेड अप ऑफ पेक्टोज एंड द इनर लेयर इज मेड अप ऑफ सेल्युलोज एंड पेक्टिक सब्सटेंस. तो यहाँ पे जो है सेल वॉल दो लेयर्स की बनी हुई है, आउटर एंड इनर सेल वॉल. द आउटर इज मेड अप ऑफ पेक्टोज एंड इनर इज मेड अप ऑफ सेल्युलोज एंड पेक्टिक सब्सटेंस. एंड अगर हम सेल वॉल के बीनीथ, अंडर द सेल वॉल इज द साइटोप्लाज्म. नाउ दिस इज दिस होल साइटोप्लाज्म विद इन इट. अब यहाँ पे हम देखेंगे साइटोप्लाज्म के साथ साथ बहुत सारे न्यूक्लियस, यहाँ पे प्रेजेंट हैं. द न्यूक्लियस आर प्रेजेंट, ऑयल ड्रॉपलेट्स आर प्रेजेंट एंड क्रोमेटोफोर, दीज ब्लू कलर डिस्कॉइड शेप इज क्रोमेटोफोर्स प्रेजेंट एट दी पेरीफरी. तो यहाँ पे जो है क्रोमेटोफोर्स हमेशा साइड्स में प्रेजेंट होंगे. सो दिस इज नोन एज पेरीफरी पोजिशन, कि सारे के सारे क्रोमेटोफोर्स जो है ये साइड पे प्रेजेंट हैं. सो क्रोमेटोफोर्स आर प्रेजेंट पेरीफरी इन पोजिशन. एट प्रेजेंट देयर इज अ लार्ज सेंट्रल वैक्यूल प्रेजेंट इन द फिलामेंट. अभी लार्ज सेंट्रल वैक्यूल जो है कॉन्टिन्यूस भी होता है थ्रू आउट द बॉडी. ये बीच में जो है बहुत बड़ा लार्ज जो है एक फिलामेंट, सेंट्रल वैक्यूल जो है वो ट्रेवल करता रहता है पूरी की पूरी बॉडी के अंदर, पूरी कॉन्टिन्यूस फॉर्म के अंदर.
एंड देयर इज नो सेप्टा फॉर्मेशन. यहाँ पे जो है जो सेपरेट कर दे एक सेल को दूसरी वॉल से, ऐसी यहाँ पे कोई कंडीशन प्रेजेंट नहीं है. तो सेप्टा फॉर्मेशन डू नॉट टेक्स प्लेस. एंड अगर सेप्टा बनता है तो वो तब बनता है जब यहाँ तो यहाँ ये फिलामेंट इंजर्ड हो जाए या रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स को सेपरेट करना हो, एट दैट टाइम सेप्टम फॉर्मेशन टेक्स प्लेस ओनली. सो सेंट्रल वैक्यूल जो है हमारे पास प्रेजेंट है और सेंट्रल वैक्यूल के आसपास जो है द सेंट्रल वैक्यूल इज सराउंडेड बाय लॉट्स ऑफ न्यूक्लियाई एंड द क्रोमेटोफोर्स दैट स्टोर्स द दैट इज अ दैट कंटेन फोटोसिंथेटिक पिगमेंट हेल्प्स इन फोटोसिंथेसिस इज प्रेजेंट एट द पेरीफेरी पोजिशन. तो क्रोमेटोफोर्स जो है वो सारे सारे पेरीफेरी पोजिशन पे हैं, न्यूक्लियस जो है वो सेंट्रल वैक्यूल के आसपास प्रेजेंट होती है. सो दिस इज द वेजिटेटिव स्ट्रक्चर्स ऑफ vegetative structure of Vaucheria. So here we can see here the plants are filamentous, yellow green in color. The filaments are long, cylindrical or siphonous. Branching is monopodial. अगर हम branching देखते हैं तो branching monopodial का मतलब है lateral position पे है, वो एकदम upright position पे नहीं होती है, erect position नहीं बना लेती है. और हमें ऐसा लगता है कि वो डायकोटोमसली ब्रांच है. डायकोटोमसली ब्रांच मतलब कि वो आखिर में जो है दो में डिवाइड हो रखे हैं, बट इन रियलिटी ऐसा नहीं होता है. ये जो है हमें मे बी डायकोटोमस ब्रांचिंग दिख रही हो, बट ये लेटरल इन पोजिशन की ब्रांचिंग है. तो ब्रांचिंग इज मोनोपोडियल. सो इन दिस केस वी विल से दैट द ब्रांचिंग इज मोनोपोडियल इन केस ऑफ वाउचेरिया. नाउ The terrestrial species are attached to the substratum by the means of colorless lobed rhizoplast. Other thing is cell wall is thin, made up of two layers. Outer is made up of pectose and inner is made up of cellulose and pectic substrans. Now there is a presence of big central vacuole surrounded by nuclei. The vacuole is continuous throughout the thallus. No septa formation takes place. And if there is no septa formation takes place and a big central vacuole is present and lots of nuclei are present within a single filament, so this condition of multinucleated condition is called सिनोसिटिक कंडीशन. जब भी हमारे पास एक फिलामेंट होगा और एक फिलामेंट के अंदर बहुत सारे न्यूक्लियाई होंगे और वो सेप्टम से डिफरेंट मतलब कि एक दूसरे से सेपरेट भी नहीं हुए हैं, तो उस केस में बहुत सारे न्यूक्लियाई जो है वो प्रेजेंट हैं एक साथ विद इन अ सिंगल साइटोप्लाज्म. सो वी विल से दिस कंडीशन लाइक एज सिनोसिटिक कंडीशन. तो जहां पे भी ये कंडीशन हमें आती है तो इसको हम सिनोसिटिक कंडीशन कहते हैं, विच मीन्स द मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन. सो हियर this is the multinucleated condition of Vaucheria. In last, the chromatophores are present in periphery and pyrenoids are absent. We have already studied about it that jo pyrenoids hain they are proteinaceous in nature, stores the starch and this absent. To inka stored food material Vaucheria ka hum bata sakte hain agar humne general characteristic of Vaucheria padha hai, that's oil, leucocin, chrysolaminarin. Agar hum Vaucheria jo ye jo hamara structure hai ye सेंट्रल वैक्यूल है, ये पूरा का पूरा बीच में एक लार्ज सेंट्रल वैक्यूल ट्रेवल कर रहा है विद इन द थैलस ऑफ वाउचेरिया. अब इस थैलस सेंट्रल वैक्यूल के आसपास जो है बहुत सारी न्यूक्लियाई होंगी और क्रोमेटोफोर जो है वो यहाँ पेरीफरी पोजिशन पे एंडिंग पोजिशन पे यहाँ सेल वॉल के पास पास हमारे पास क्रोमेटोफोर्स होंगे. तो अगर हम इसको ट्रांसवर्सली वाउचेरिया को हम इस तरह से काटते हैं विच इज ट्रांसवर्स सेक्शन, तो जब हम काटेंगे तो यहाँ से अगर काटते हैं तो हमें गोल सर्कल यहाँ पे अपीयर होगा लाइक दिस. सो दिस इज द सेंट्रल वैक्यूल. सेंट्रल वैक्यूल इज सराउंडेड बाय लॉट्स ऑफ न्यूक्लियाई एंड क्रोमेटोफोर्स आर प्रेजेंट एट दी पेरीफरी पोजिशन. तो ये क्रोमेटोफोर्स सारे के सारे यहाँ पे प्रेजेंट है, न्यूक्लियाई जो है इसको आसपास सराउंडिंग कर रही हैं और बीच में एक बहुत बड़ा सेंट्रल वैक्यूल है और बीच में क्या होंगे ऑयल ड्रॉपलेट्स. ऑयल ड्रॉपलेट्स क्या है, स्टोर्ड फूड मटेरियल ऑफ वाउचेरिया. अगर हम इसे ट्रांसवर्सली काटते हैं इस तरह से, अगर हम वाउचेरिया को ऐसे काट देंगे तो सेंट्रल वैक्यूल जो है हमें इस तरह से यहाँ पे दिखेगा लाइक दिस, राइट. अब ये जो है सेंट्रल वैक्यूल है, कॉन्टीन्यूअस है, इसके आसपास जो है न्यूक्लियस है सराउंडेड और हमारे पास जो है पेरिफेरल पोजीशन पे सारे के सारे क्रोमेटोफोर्स हैं. सो दिस इज अबाउट द वेजिटेटिव स्ट्रक्चर ऑफ वाउचेरिया. आई होप दैट यू लाइक दिस वीडियो एंड इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल स्टडी अबाउट द रिप्रोडक्शन इन वाउचेरिया. अंटिल देन कीप स्टडिंग.